देखो गाइस हम कहाँ आ गए। जो नदी का है, नदी नदी इधर से शुरू हुआ है। जो तीस्ता खोला है, तीस्ता खोला इधर से छोटा छोटा जाके इधर से शुरू हुआ है। और जो वो देख रहे हैं वो बीच में जो आ रहा है वो एकदम पहाड़ का अंदर से आ रहा है। और देखिए इधर कितना छोटा है, छोटा से इतना बड़ा हो गया और नीचे जाके और भी बड़ा हो गया। कुदरत का करिश्मा देखो। हम लोग आया था इधर घूमने के लिए, तो देखो इतना सुंदर नज़ारा मिल गया, क्या बोलूँ, मतलब बोलने का कुछ है ही नहीं। इतना अमेजिंग प्लेस भाई, सिक्किम। आई लव सिक्किम।